दोस्तों आपने YouTube पे एक्सपेरिमेंट वाले वीडियोस तो जरूर देखे होंगे जिसमें हमें अलग अलग चीजों पे एक्सपेरिमेंट करके बताते हैं। लेकिन दोस्तों अगर एक गैस सिलेंडर को ट्रेन की पटरी पे रख दिया जाए तो क्या होगा? अपने चैनल पे ज्यादा सब्सक्राइबर बढ़ाने के चक्कर में ऐसा ही खतरनाक एक्सपेरिमेंट आंध्र प्रदेश के रहने वाला रामी रेड्डी नाम के एक शख्स ने किया था। इसने ट्रेन की पटरी पर एक सिलेंडर रख दिया और ट्रेन के आने का इंतजार करने लगा और जैसे ही ट्रेन उस पटरी पे आती है ट्रेन की टक्कर सिलेंडर से हो जाती है, लेकिन संयोगवश सिलेंडर उछलकर दूर चला जाता है और एक बड़ा हादसा होने से बच जाता है। जैसे ही रामी रेड्डी की इस हरकत के बारे में पुलिस को पता चला तो पुलिस ने फौरन उसे कस्टडी में ले लिया और उस पर FIR दर्ज करके रिमांड पर भेज दिया। दोस्तों इस शख्स के बेहुदा हरकत के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।